हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल डॉक्टर आमिर अंसारी में एक बार फिर स्वागत है आपका नए वीडियो के साथ। गाइस, ये बच्चा क्लिनिक पर आता है, इसको बहुत तेज़ फीवर होता है और इसे खांसी जुकाम भी होता है। इसका बुखार चेक करने के बाद और इसके पेट में दर्द भी होता है। इसको अच्छे से चेक करने के बाद हम इसकी गाइडेंस को बताते हैं कि इन्हें बाहर का कुछ भी नहीं देना है, क्योंकि ये इस बच्चे के पेट में भी दर्द होता है और ये बाहर की चीज़ ज़्यादा खाते हैं, जिस वजह से दर्द होता है। गाइस, हमारी वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में बताएं।